रुको, आखिर हिचकी आने पर हम क्यों मानते हैं कि कोई हमें याद कर रहा है क्या? तुम्हारी मम्मी भी आज तक यही बोलती आ रही है क्या? देखो, एक बार बिहार में जब मैंने तीखा लिट्टी चोखा बिना पानी के जल्दी जल्दी निगला, लोग बोले कोई दिल से याद कर रहा है, पर असल में मेरा डायफ्राम मुझसे नाराज था। जब मैंने तेजी से खाना खाया तो मेरे फूले हुए पेट ने डायफ्राम को इरिटेट कर दिया। गुस्से में उस मसल ने अचानक ऐंठन किया और हवा को वैक्यूम की तरह अंदर खींचा। पर उस तूफान को रोकने के लिए मेरे गले के वोकल कॉर्ड्स ने दरवाजा जोर से बंद कर दिया, एकदम बिल्कुल स्नैपशॉट की तरह। जिससे वो HIC की आवाज किसी की याद नहीं, बल्कि तेजी से आती हुई हवा की मेरे गले के बंद दरवाजे से हुई जबरदस्त कलिशन थी।